वेलकम बैक टू अवर चैनल दोस्तों, मेरा नाम अली हैदर है। मेरा नाम अली मोहम्मद। यार ये किसी दोस्त ने बोला गई, इंडिया का जो कैप्टन है रोहित शर्मा, उसने कोई डबल सेंचुरी मारी थी। हमें पता ही नहीं कि उसने डबल सेंचुरी मारी, वो भी वनडे में। तो उसने मुझे वीडियो का लिंक दिया, बोला देखो आपको पता चलेगा। भाई देखते ही डबल सेंचुरी, वो भी वनडे में। यार प्ले करें, देखें यार। Oh dear, it had to go. Cristiano Pereira is the man at third man and he drops a sitter. Sri Lanka hai na ye. That's a good hit. Look majestic from Rohit Sharma. More runs. In fact, four more runs. Half century for Rohit Sharma on his return to this India side. From the Indian captain. Shot, wide open space on that leg side, and it's very inviting for Rohit Sharma. One more boundary for Rohit Sharma. That brings the 100 partnership between Rohit Sharma and Virat Kohli. Very important time. That's asking for trouble. Bowling shot and a slow delivery at that under 100 Ks. These are easy pickings. First six for Rohit Sharma. There it is, the 100 moment. The fifth 100 in one internationals. Very well played, young man. A big moment for him. Got a big 100 in the practice game against Sri Lanka. Getting his opportunity in this game, and how beautifully he has taken the opportunity. The entire team is delighted for the teammate, Rohit Sharma. The boundary for Rohit Sharma. It also gets 150 run partnership between Rohit and Virat. Straight down the ground, it's another six. This is wonderful batting we're watching at Eden Gardens. It's a third six from Rohit Sharma. Error. Smashed away again, four more. It's the 150 up for Rohit Sharma. He is blazing all over this ground. It's wonderful to watch. Straight over mid-wicket with absolute contempt for the ball bowled at him. Rohit Sharma hits his 4-6. And the way he's playing, not take too much time for him to get that. One more brilliant shot of Rohit Sharma, stepping out and hitting over the mid-off region. Was the upper leg well played? Magnificent from Rohit Sharma. It's hit well. It's hit very well. And it's a moment of history for Rohit Sharma. First batsman to score two double hundreds in ODI cricket. What an outstanding innings from Rohit Sharma. Right from the start, he was in total control of this innings. The entire team is so pleased for him, making a comeback of his sorts after his injury in England. The first batsman in the history of one-day international cricket to get two double hundreds. Oh, that's a solid crunch. He is. Rohit Sharma now becomes the highest scorer in one day internationals. He goes past Virendra Sehwag's 219. Now that's, how do you sum that up? That is toying. Well, I
be another boundary, and he reaches 250 with that. Second batsman in the history of the game to score 250 runs in a limited overs game. But this is an international. The first man to get to 250 in one day internationals. Rohit Sharma. One more six. This time straight down the ground. That's 400. Out off the last ball of the innings. Mahila Jayawardena takes the catch. Deathly silence greets it, but what an innings. Record-breaking innings from Rohit Sharma on return to the Indian team after 50 overs, 404 for 5 India. There you are, Rahane 28, Rohit Sharma 264, Raidu missed out being bowled by Beauty from Miranga for 8, Virat Kohli unfortunately run out for 66, he also missed out on 100. Raina, 11 of just 5 deliveries, and Uthappa, a runner ball 16, 4-4 for 5. If you're a Sri Lankan fan, close your eyes now for a moment, because those bowling figures don't make for a very happy reading. Mendes went at 10 and over, Kulasekara almost 10 and over, Matthews 8 for 44 looks splendid. भाई साहब क्या है मार रहा था रोहित शर्मा यार, इसको अभी हमने वर्ल्ड कप में भी देखा था, लेकिन ये वाली इनिंग जो इसने खेली है ना भाई, सलाम है उसको भाई, क्या मार रहा था भाई, इसे खड़ा खड़ा भाई छक्का और कदम बढ़ा के जो छक्का मारा सीधा भाई, और पहले चांस मिला था इसको, कैच छूट गया था लेकिन फ़ायदा लिया पूरा इसने। हमारे वाले अगर होते ना, चांस भी मिलता फिर भी खुद ही विकेट देते, कभी क्रीज से बाहर हो जाते, कभी हाथ में कैच देते, पर इस बंदे ने ना पूरा फायदा उठाया यार, मानना पड़ेगा यार, क्या शॉट खेल रहा था। हमारे भी एक दो प्लेयर होते थे ऐसे हिटर जो हम कहते थे, एक आजम खान है अभी जो बड़ा है पहलवान टाइप का है, वो भी लीग में चलता है, बड़ी इंटरनेशनल में वो भी लुल हो जाता है। और बूम बूम आफरीदी था जो पहले हम उसकी वजह से ही क्रिकेट हमने देखना स्टार्ट किया था, क्योंकि हमारे पूरे पाकिस्तान में उसी का ही नाम होता था भाई, बूम बूम आएगा तो मारेगा, तो वो भी दो तीन छक्के मारता था फिर वो भी निपट जाता था। और इस बंदे को भाई हम तो देखते रहे कि भाई आउट नहीं हो रहा था, इतना मारा इसने, 50 ओवर पूरे हो गए, लास्ट बॉल पे बस आउट हो गया, नॉट आउट होता तो फिर और अलग बात थी, पर ये भी एक रिकॉर्ड है भाई, सलाम है इसको। सही बात है भाई, आज इस खिलाड़ी की हमने खेल देखा ना भाई साहब, जोश दिला दिया हमें भी भाई, बैठे बैठे ना इस दम भाई मज़ा आ रहा था, हम तो बूम बूम के पीछे पड़े हुए थे भाई, ये देखो असली मैच का भाई रस निकाल दिया पूरा मैच का, वो श्रीलंका वाले को तो तबाही कर दी भाई, क्या एक चांस दिया भाई वो जीरो पर भाई था, उसके बाद ये जो चला है तबाही कर दी भाई, क्या भला चला रहा है ऐसे ऐसे, वो भी स्लो बॉल डाल रहे हैं तो ऐसे कर रहा है अटैक ऐसे, अभी तो 100-200 के बाद तो मैंने कहा भाई फिनिश, अरे भाई साहब 250 भी ऊपर चला गया यार, क्या गेम खेला गजब, अगर मैं ये लाइव देखता ना तो भाई ज़िंदगी भर याद रहता, पर अभी भी देखा ना वही जोश था भाई जो हम खेल में देखते हैं भाई, ज़बरदस्त क्या लड़ा है भाई, जो हम अपने सितारों को कहते हैं ना बड़े अच्छे हैं भाई, तो ये वाला जो अभी मैच देखा है ना, ये तो भाई सबसे हाई लेवल पर चला गया, मज़ा आ गया यार, ये तो रोहित शर्मा तो बड़ा सुपर कैप्टन है यार। हाँ भाई मज़ा आ गया देखकर, खासकर ये रोहित शर्मा की बैटिंग थी भाई, पूरे चारों तरफ ग्राउंड में भाई शॉट लगाई, जो छक्के ही छक्के लगाए, हमने सोचा 100 बनाएगा चलो आउट हो जाएगा, फिर 150 फिर शुरू हो गया भाई, शुरू होने के बाद ये भाई भाई साहब अकेले नहीं 250 स्कोर बना दिया, यहाँ पर तो पूरी टीम 250 बना दी, इसने तो अकेले बंदे नहीं 250 रन बना दिए, ये तो हैरान कुन हमारे लिए भाई, क्या शॉट मारी है, हमारे यहाँ तो ऐसा बुम बुम आफरीदी होता है, छक्का मारता है तो दो चार लगाता है तो वो निपट जाता है, ये तो भाई साहब शुरू हो रहा थकने का नाम ही नहीं ले रहा, ये तो बड़ा वर्ल्ड में रिकॉर्ड बना दिया, आज मज़ा आ गया देखकर भाई, ये तो कमाल कर दिया, ये तो रिकॉर्ड भाई वीडियो है भाई, ये पार्टनरशिप इसलिए लगाई है ना, कौन तोड़ेगा भाई 250 भी, मेरे ख्याल में तो ऐसा जो भी बंदा आएगा ना 250 जो तोड़ेगा ना मैं उसको सलाम ठोकूंगा, बाकी इसने बाबर आजम ने बनाए भाई भाई ये बाबर आजम ने बनाए टेस्ट ये वर्ल्ड डबल हंड्रेड कहाँ बनाए, ये 250 देखो अकेले ने बनाए 264 रन, कौन बनाएगा, पूरी दुनिया को चैलेंज है भाई, इसका रिकॉर्ड तोड़ दो तो मानू, मिसबा का रिकॉर्ड तोड़ो ना,
एक भी सेंचुरी नहीं है। वो खतरनाक रिकॉर्ड है, वो कोई नहीं तोड़ सकेगा। और पुश अप करता है टड़ा, ये वाला सचिन ने बहुत मेहनत की है। लेकिन मैं पहले हैरान हो गया था जब पहले पहले उन्होंने बॉल को शॉट मारा ना, कि वो बाउंड्री के करीब था, एक बैट्समैन जो फील्डर था कैच कर रहा था उस बॉल को। मैं परेशान हो गया था यार, ये आउट ना हो जाए, कैच ना हो जाए। लेकिन वो जो है उसके हाथ से बॉल फिसल गया, कैच ना हुआ, तो ये उसके लिए बड़ी खुशी की बात है, बैट्समैन के लिए जो बैटिंग कर रहा था। और उसको चांस मिला, पहले शॉट पे चांस उसको मिला, लेकिन उसी बैट्समैन ने पहले बॉल की चांस से ये फायदा बहुत अच्छा लिया। 264 रन से बनाना मुश्किल नहीं है, मजाक नहीं है, हंसी की बात नहीं है। उन्होंने बहुत मेहनत की है, छक्के पे छक्का, चौके पे चौका, यार क्या बोल दे, नाले पे देला फेंका, इसी ने छक्के पे छक्के मारा, चौके पे चौका, ये छक्के चौके ये मार रहा था। लेकिन इसको फख्र था अपने अवाम पे, अपने मुल्क पे, ये अपने मुल्क के लिए मेहनत करते हैं ऐसे जवान, ये उसी मुल्क के हीरो है, हीरो कौमी हीरोज है ऐसे। ये जो है ना अपनी इस दुनिया में अपने मुल्क का नाम ऐसे ऐसे नौजवान रोशन करते हैं, जो लोग घर में बैठे वो नहीं रोशन करते, ये लोग ये क्रिकेट की दुनिया में अपने मुल्क का नाम बुलंद तरीके रोशन कर रहे हैं। ये मामूली बात, छोटी बात नहीं है यार, एक बैट्समैन ने जो है 264 रन बना ली, भाई 264 रन पूरी टीम बना दी है, वो भी मेहनत करके, खून पसीना बहा के, दो तीन घंटे एक घंटे वो मेहनत करते, जिद्दोजहद करते, भाग दौड़ कर ये रन से बना दी। यार याद है एक बंदे ने 264 डबल सेंचुरी मार, छक्के पे छक्का, यार इनको अपनी आवाम की ताकत थी भाई, खुद पर भरोसा तब होता है जब वो उसके साथ अवाम होता है। वो डटकर, वो तो है ना बात, वो डटकर लड़ रहा था यार। 163 बालों में इन्होंने 264 रन बनाई है एक शख्स ने, ये बड़ी बात है, और इसको जो है ना दाद दिया जाए। हाँ यार, इसी ने बहुत रन बनाए, 264 रन जो है ना, हैरत अंगेज बात है, बहुत मेहनत इन्होंने की, हमने देखा बहुत लगन से वो खेल रहा था, वो अपने बहुत जिद्दोजहद वो कर रहा था। क्रिकेट दुनिया में यार ऐसे कम लोग होते हैं जो ऐसी रन खेलते हैं, इसी ने यार बहुत अच्छा खेला, हमें बहुत मजा आया ये क्रिकेट इसकी देखकर, ऐसे कम होते हैं लोग खेलने में ऐसे शख्स, और इन्होंने तो अपने मुल्क का नाम तो रोशन कर दिया यार, हमें खुशी है ऐसे क्रिकेट की दुनिया में ऐसे नौजवान अभी तक है और होंगे, आगे भी होंगे ऐसे शख्स। बिल्कुल, बहुत अच्छा था वीडियो यार, ये रोहित शर्मा का आज हमने भी देखा, वरना हम अपनी टीम की मैचेस देखते हैं ज्यादातर, क्रिकेट अभी हमारा इंटरेस्ट चला गया है। ये तो बहुत पुरानी इनिंग लग रही थी, जंग लग रही थी यहाँ पर, और इतने बड़े बैट्समैन इनको वर्ल्ड कप में देखा है हमने, ये कितना अच्छे से खेलते हैं। तो ये जो इनिंग इनकी देखी ना, बड़ी खतरनाक इनिंग थी, श्रीलंका रो रहे थे बेचारे सारे भाई, हर किसी बॉलर को आस हुआ लेकिन कुछ नहीं हुआ। तो बहुत अच्छा वीडियो था यार, प्लेयर रोहित शर्मा है ना, बड़ा प्लेयर है, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।